अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक हो। आज जो मैं आपको वजीफ़ा बता रही हूँ, खांसी, बुखार, सांस की दशवारी, शुगर, ब्लड प्रेशर, कैंसर, लाइलाज बीमारी से निजात और भी कई किस्म की मुश्किल परेशानी के हल के लिए वजीफ़े। नल के तालाब जहाँ से भी आप वज़ू करते हैं तो वहाँ से आपने 3 घूंट पानी पिए। पहले घूंट पे आपने अल्लाह शाफ़ी, दूसरे पे आपने अल्लाह काफ़ी, तीसरे पे आपने अल्लाह माफ़ी पढ़ने। अल्लाह ताला सब बीमारी ख़त्म कर देगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें, साथ में मेरी वीडियो को लाइक भी किया करें। शुक्रिया।